حي على الصلاة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم آت نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها محترم بزرگو قابل احترام نوجوان اسلامی بھائیو اور عزیز بچو اللہ رب العالمین نے یا اس کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں کے کرنے کا حکم دیا ہے اس کو نہ کرنا، اسی طرح اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کاموں سے بچنے کا حکم دیا ہے اس سے اپنے آپ کو نہ بچانا، اسی کا نام ہے گناہ۔ گناہ کی اس تعریف میں ہر وہ کام، ہر وہ بات، ہر وہ عمل، ہر وہ گفتگو آ جاتی ہے جس سے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا اور لوگ کر رہے ہیں، یا اس اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا حکم دیا ہے اور لوگ نہیں کر رہے ہیں، یہی گناہ ہے، یہی معصیت ہے، یہی نافرمانی ہے، اسی کا نام عدوان ہے، اسی کا نام سرکشی ہے، یہی اثم ہے، یہی ذنب ہے۔ اور اس تعریف کے اندر تمام کے تمام گناہ، چاہے وہ صغائر ہوں چاہے کبائر ہوں، سب آ جاتے ہیں۔ میرے بھائیو، گناہ تو بہرحال گناہ ہے، چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو، اس لیے کہ ہر گناہ انسان کی تباہی و بربادی کا سبب بنتا ہے۔ حقیقت میں کسی بھی گناہ سے انسان کا بھلا نہ ہوا ہے، نہ ہو رہا، نہ ہوگا، چاہے وہ چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو۔ اس لیے میرے بھائیو، کسی بھی گناہ کو ہلکا سمجھ کر کے، کسی بھی گناہ کو چھوٹا سمجھ کر کے اس کو انجام دینے کی جسارت نہ کریں۔ اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے صاف طور سے کہا ہے کہ ہر گناہ قابل مؤاخذہ ہے۔ گناہ ہے تو پکڑ ہونی چاہیے، وہ الگ بات اللہ تعالیٰ معاف کر دے، یا کچھ اللہ تعالیٰ ایسے اسباب اور ذرائع بنائے ہوں جن اسباب اور ذرائع کو اختیار کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ یوں ہی اس کو معاف کر دیتا ہے، لیکن بہرحال ہر گناہ قابل مؤاخذہ ہوتا ہے۔ اور اللہ رب العالمین نے الگ الگ گناہوں کی
अलग अलग सजाएं मुतय्यन किया है, मुतय्यन नहीं किया बल्कि अल्लाह ताला ने हमको और आपको बता भी दिया है कि इस गुनाह की ये सज़ा है, इस गुनाह की ये सज़ा है, इस गुनाह की ये सज़ा है। इन गुनाहों में से कुछ गुनाह ऐसे हैं जो इतने ख़तरनाक हैं, इतने संगीन हैं, इतने तबाहकुन हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी संगीनी की वजह से, उन गुनाहों की शिद्दत की वजह से उसकी सज़ा दारुल जज़ा आखरत में देने के बजाय दारुल अमल दुनिया ही में दे देता है। अल्लाह अकबर। आप सोच सकते हैं कि वो गुनाह कितने भयानक होंगे, कितने यानी खतरनाक होंगे कि जिनकी सज़ा दारुल अमल में अल्लाह दे रहा है। हम कहते हैं ना दुनिया क्या है, दारुल अमल है, काम करो काम करो, यहाँ बदला नहीं है। बदला कहाँ है? वो दारुल जज़ा है, मालिक यौमिद्दीन इंसाफ का मालिक है। तो अब वो गुनाह कितना डेंजर होगा, होगा कि नहीं होगा, वो गुनाह कितना खतरनाक है कि उस गुनाह की सज़ा आखरत में देने के बजाय दुनिया में दे रहा है, और यही नहीं प्लस ये दुनिया में दे के आखरत से उस गुनाह को माफ़ नहीं किया जा सकता है। यानी ऐसा नहीं कि गुनाह इतना संगीन है उसकी सज़ा दुनिया में मिल गई तो आखरत में मिलने वाली नहीं है, यानी दारुल अमल में भी उस गुनाह की सज़ा मिल रही है और दारुल जज़ा में भी आखरत में भी उसकी सज़ा मिल। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने इसे बताए हैं हमको और आपको। अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे गुनाहों की निशानदेही किया है कि जिनकी सज़ा अल्लाह ताला दुनिया ही के अंदर दे देता है, आखिरत में तो बहरहाल है ही उसकी सज़ा। ये इसलिए अल्लाह ताला ने बताया है, उसके रसूल मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए निशानदेही कर दिया है ताकि ख़ास तौर से जो लोग आखिरत पर ईमान रखते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की ताकत और कुव्वत को तस्लीम करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस सिफत समी और बसीर पर सही तौर से ईमान रखते हैं कि अल्लाह ताला सब देख रहा है, अल्लाह ताला हर जगह देख रहा है, अंधेरा हो उजाला हो, बंद कोठरी हो खुली कोठरी हो, अकेले में हो तन्हाई में हो जमात में हो ग्रुप में हो, कोई ना हो फिर भी अल्लाह देख रहा है कि नहीं देख रहा। जो लोग इस बात पर ईमान रखते हैं, इतना असबर उनका ईमान है, और जो इस बात पर भी ईमान रखते हैं कि अल्लाह ताला देख ही नहीं रहा है, अल्लाह ताला ताकत भी रखता है पकड़ लेने का, दबोच लेने का, अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास ताकत है, कुव्वत है, पावर है। तो जो लोग अल्लाह की इन सिफात पर खास तौर से ईमान रखते हैं उनके लिए अल्लाह ताला ने ये निशान दिया ऐसे गुनाहों की जिनकी सज़ा दुनिया और आखिर दोनों जहान में मिलती है, इसलिए अल्लाह ने कर दिया है ताकि हमारे ऐसे बंदे ऐसे ख़तरनाक और संगीन और भयानक गुनाहों से अपने आप को बचाने की फ़िक्र करें। ख़ास तौर से गुनाह तो बहरहाल गुनाह है, लेकिन इन गुनाहों को ख़ास तौर से अल्लाह के नेक बंदों को अपने आप से इनसे अपने आप को बचाना चाहिए। अब वो कौन से गुनाह हैं जिनकी अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निशानदेही किया है कि उनकी सज़ा दुनिया में भी मिलती है और आखरत में भी मिलती है। एक हदीस के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुल धुनूबिन युअख्खिरुल्लाहु मिन्हा मा शाअ इला यौमिल क़ियामा। तमाम गुनाहों में से जिन गुनाहों की सज़ा अल्लाह ताला चाहता है क़यामत तक के लिए मुअख्खर कर देता है, नहीं सज़ा देता है। आदमी गुनाह कर रहा है, पाप कर रहा है, ना जाने कितने बड़े बड़े डेंजर गुनाह कर रहा है, और लोग कहते हैं पता नहीं अल्लाह कहाँ सो रहा है। अल्लाह नहीं सो रहा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि हर गुनाह अल्लाह ताला उनमें से जिसकी चाहता है क़यामत तक के लिए सज़ा को मुअख्खर कर देता है, युअख्खिरु मुअख्खर कर देता है, डिले करता रहता है, टालता रहता है। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक तरह से रहमत है कि बंदा आज गुनाह कर लिया कल तौबा कर ले, कल तौबा किया परसों तौबा, यानी कल गुनाह किया परसों तौबा कर ले, यानी अल्लाह ताला चांस दे रहा है। लेकिन ये चांस, ये रहमत जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से मोहलत की शक्ल में है, ये बहुत सारे लोगों के लिए अजाब बन जाता है। वो क्या सोचते, अरे हमको कोई पकड़ने वाला नहीं है, अब हमको कोई पकड़ने वाला नहीं, हमने इसको पढ़ाया पट्टी, हमने इसका इसके सर पे टोपी डाल दिया, हमने इसको उल्लू बना दिया, बड़े बड़े लोग जो उसको होशियार समझ रहे थे हमने भी उसको पागल बना दिया, तो गोया अब सबसे बड़ा मैं ही हूं। तो इस भूलभुलैया में आ जाता है, तब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं फिर अल्लाह ताला एक दिन पकड़ता है। हदीस इंशाल्लाह आगे आ रही है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं तमाम गुनाहों की सज़ा अल्लाह ताला क़यामत के
दिन तक मुअख्खर करता रहता है। मा युद्दखिरु लहू फिल आखिरा, हाँ उसकी सजा आखिरत में भी है। वो गुनाह कौन से हैं? इल्लल बग, बग यानी जुल्म और ज्यादती और सरकशी, जुल्म और जोर, या ऐसा गुनाह है जिसकी सजा अल्लाह ताला कयामत तक के लिए मुअख्खर नहीं करता है। दारुल जजा में अल्लाह ताला उसका जजा दे, दारुल जजा में अल्लाह ताला उसकी सजा दे, ऐसा नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी दुनिया के अंदर उस आदमी को जो जुल्म और ज्यादती करने वाला होता है, जो लोगों के ऊपर माल के एतबार से, इज्जत के एतबार से और नामो नमूस के एतबार से, जान के एतबार से जो लोगों पर जुल्म करने वाला होता है, उसकी सजा अल्लाह ताला दुनिया ही में दे देता है। हदीस, लंबी हदीस है। इस हदीस का जो आखिरी टुकड़ा है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, यो जेलू लि साहिबिहा फि दुनिया कबलल मौती। अल्लाह ताला इस जो तीन लोगों का तस्करा अल्लाह ने किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया, कि तीन गुनाह ऐसे हैं जिनकी सजा दुनिया ही के अंदर मिल जाती है और आखिरत में उसका गुनाह बाकी रहता है। आखिरत में गुनाह की सजा बाकी रहती है, दुनिया के अंदर भी उसकी सजा मिल जाती है। उस हदीस के आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, युजिलु लिसाहिबिहा फि दुनिया कबलल मौती, मरने से पहले अल्लाह ताला उसकी जिंदगी ही में उसको सजा देने में जल्दी करता है। उनमें से पहला गुनाह मेरे भाइयों जुल्म और ज्यादती है। ये जुल्म और ज्यादती दर हकीकत क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाते हैं हदीस कुदसी है, पहले इस हदीस यानी जुल्म और ज्यादती हराम है, सख्त गुनाह है, गुनाह कबीरा है। इस ताल्लुक से एक हदीस, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, हदीस कुदसी है, अल्लाह गुफ्तगू कर रहा है, कह रहा है अल्लाह रब्बुल आलमीन, या इबादी, देखो प्यारे अल्फाज में अल्लाह ताला अपने बंदों से खिताब कर रहा है, या इबादी, ऐ मेरे प्यारे बंदो सुनो, इन्नी हर्रम तो जुल्म अला नफसी, मैंने अपने ऊपर भी जुल्म को हराम कर लिया है। अल्लाह, ये अरहमुर रहीम है, ये गफुर रहीम है, जो सौ लोगों के मर्डर करने वालों को भी पलक झपकते माफ़ कर देता है जबकि उसने कोई नेकी भी नहीं किया है, बड़े बड़े गुनाहों को भी माफ़ कर देता है। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, मेरे बंदो, इन्नी हर्रम तो जुल्म आला नफसी, मैंने अपने ऊपर भी जुल्म को हराम कर लिया, मैं जुल्म नहीं कर सकता। अल्लाह, मैं जुल्म नहीं कर सकता, जर्रे के बराबर भी मुझसे जुल्म नहीं हो सकता। अल्लाह ने, अल्लाह की मर्जी, अल्लाह की अपनी मशीयत और ताकत जो चाहता है अल्लाह ताला अपने लिए वाजिब कर लेता है। तो अल्लाह ताला ने कहा, हमने अपने ऊपर जुल्म को हराम कर दिया है, वजअलतुहु बैनकुम मुहर्रमन, और ऐसे ही जुल्म हमने तुम्हारे आपस में भी हराम कर दिया है, फला तज़ालमु, तो एक दूसरे के ऊपर जुल्म ना करो। यानी जुल्म ना करना, इंसाफ करना, हक वाले को हक देना, ये अल्लाह का, अल्लाह की सिफत है, और यही सिफत अल्लाह ताला बंदे के अंदर भी देखना चाहता है कि बंदा भी जर्रा बराबर किसी के ऊपर जुल्म ना करे। और जुल्म करना अल्लाह के ऊपर भी हराम है और अल्लाह के बंदों के ऊपर भी हराम है, अल्लाह के बंदे भी जुल्म ना करें, फला तज़ालमु, तो मेरे बंदो तुम आपस में जुल्म ना करो मेरे भाई। अच्छा, जुल्म की सजा दुनिया में अल्लाह ताला क्या देता है और आखिरत में क्या देता है, ये दो चीज़ें बयान करके मैं तीसरे दूसरे नुक्ते पे आता हूँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, इन्नल्लाहा, बेशक अल्लाह ताला, लयुमली लिज़ालिमी, जालिम को मोहलत देता है, युमली ढील दे देता है, ढील देता रहता है, उसकी रस्सी को ढील देता रहता है, यहाँ तक कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन पकड़ता है, तइज़ा अखदहु लम युफलितहु, लेकिन जब अल्लाह ताला जालिम को पकड़ता है आखिरी स्टेज पे, तो फिर छोड़ता नहीं है। जालिम कोई ये ना सोचे कि मैं बहुत बड़ा हूं, कोई जुल्म करने वाला, कोई ज्यादती करने वाला, लोगों की हक तलफी करने वाला, चाहे किसी का हक तलफी करे, अपना करे, अल्लाह का करे, रसूल का करे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वालदेन के करे या किसी और का करे, जुल्म करने वाला इस भूल भुलैये में ना रहे कि उसके ऊपर किसी की लाठी नहीं है, उसके ऊपर किसी की नजर नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, अल्लाह ताला जालिम को ढील देता रहता है। ढील कैसे देता है? वो गांव वाले जो मछली मारते ना, कटिया लगाते, या बहुत सारी मिसालें इसे शहरों में फिट हो सकती है, जो कटिया लगाते हैं मछली मारते हैं, वो क्या करते हैं, ऊपर एक लकड़ी सा होता है पानी के ऊपर, वो जिसको अपने अलग अलग इलाके में पता नहीं क्या कहते, हमारे इलाके में तरंडा कहते हैं उसको, सेठ का रहता है वो, नीचे काटा होता है, मछली उसको पकड़ती है, जब हिलाती है
चारे को या जो भी दाना रहता है तो ऊपर वो हिलता है लकड़ी, और लकड़ी जब डूबता है तो समझो मछली अच्छे से फंस गई है, और वो आदमी जो पीछे बाहर बैठा रहता है वो ढील देता रहता है, वो लकड़ी डूबा निकला डूबा निकला निकला डूबा, इसका मतलब ये कि मछली अच्छे से फंसी नहीं है, अभी अच्छे से फंसी नहीं, इसलिए वो आदमी ढील देता रहता है और रस्सी को आगे ढील देता रहता है, यहां तक कि जब अच्छे से मछली निकल लेती है तब झटका मारता है और मछली को बाहर लेके आ जाता है। ये जैसे मछली मारने वाला ढील देता रहता है कि मछली अच्छे से पकड़ में आ जाए, फंस जाए, पूरे यानी कांटे को निकल जाए, उसके बाद मैं बाहर लूंगा, ऐसे ही अल्लाह रब्बुल अल्लाह रब्बुल के लिए आला मिसाल, अल्लाह किसे ढील देता है यानी जालिम को ढील देता रहता है। और जैसे मछली ये समझती है कि अब तो चारा मेरा है, मेरा पेट भर जाएगा और मेरे ऊपर किसी की निगरानी नहीं है, और अचानक एक झटके में बाहर आ जाती है, ऐसे ही जालिम क्या समझता है मछली की तरह कि मेरे ऊपर तो किसी की निगरानी नहीं है, मैं सबसे बड़ा हूँ, बहुत होशियार हूँ, बहुत चालाक हूँ, और अचानक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं हत्ता इज़ा अख़दहु लम युफ़लिथु, लेकिन जब अल्लाह ताला पकड़ता है ना तो जालिम को छोड़ता नहीं। अब पकड़ने की अलग अलग शक्लें हैं, सुम्मा अख़दा, फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान करीम की आयत तिलावत किया, वकदा अख्दो रब्बिका इदा अख़दहुल क़ुरा वहिया ज़ालिमतुन, आपके रब की पकड़ ऐसे ही होती है जब लोगों को पकड़ता है जो जुल्म करने वाले होते हैं, आपके रब की पकड़ ऐसे ही होती है जब जालिम बस्तियों को अल्लाह ताला पकड़ता है, इन अख़दहु अलीमुन शदीर, यकीनन आपके रब की जो पकड़ है वो बड़ी दर्दनाक है और बड़ी ही मजबूत पकड़ अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। फिरौन का वाकया, नमरूद का वाकया, कारून का वाकया, अबू जहल का वाकया, अबू लहब वगैरह का वाकया, ये हमारे आंखों के सामने होना चाहिए। अल्लाह ने कैसे पकड़ा कभी सोचा भी नहीं होगा, तुर्रमखा बना हुआ था, मूसा के पास कुछ नहीं, अलैहिस्सलाम हमारे पास सब कुछ है, फिर नतीजा क्या हुआ दुनिया जानती है। तो मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के जरिए से बता रहे हैं कि जालिम की दुनियावी सज़ा ये है कि अल्लाह ताला उसको मुख्तलिफ तरीके से पकड़ लेता है, कभी उसको बीमारी ऐसी दे देता है कि उस बीमारी का कोई इलाज नहीं होता है, बिस्तर पर पड़ा रहता है, कभी ऐसा होता है कि उसका दिमाग ख़त्म हो जाता है, पागलों की तरह बकता रहता है, कभी उसका और बड़ा हादसा हो जाता है ये, और कभी उसकी औलाद नाफरमान हो जाती है, कभी ईमान की दौलत से महरूम हो जाता है, और लोग ये समझते हैं कि ये सब हादसाती चीज़ें हैं, ये हादसाती चीज़ें नहीं है। अगर उसने जुल्म किया है तो उसके जुल्म की ये सज़ा है, और अगर जुल्म नहीं किया तो अल्लाह की तरफ से आजमाइश है। इसलिए अगर कभी किसी के ऊपर मुसीबत आए, हमारे ऊपर आए, आपके ऊपर आए, किसी के ऊपर मुसीबत आए, कभी कोई हादसा हो, तो अपनी ज़िंदगी के पिछले औराक को पलट करके देखना चाहिए, हमने किसी का कुछ लिया तो नहीं है, हमने किसी को सताया तो नहीं है, हमने किसी के ऊपर कोई जुल्म तो नहीं किया है, हमने कोई गलत काम तो नहीं किया, हमने कोई गुनाह तो नहीं किया है, अल्लाह की नाफरमानी करके, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करके, वालदैन की नाफरमानी करके, बड़ों को सता करके, छोटों के ऊपर जुल्म तो नहीं किया, घर वाले बीवी बच्चों पर तो कहीं नहीं जुल्म किया है, तौबा करें, मुसीबत में फंस जाएं तौबा करें, अल्लाह ताला से तौबा करें, लेन देन का मामला हो तो मुसीबत में फंसने के बाद वो क्लियर कर लें, इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जालिम की जो आखिरत की सजा बताई है वो दिल के रोंगटे को खड़ा कर देने वाली। मेरे भाइयों, अल्लाह अकबर, जालिम की अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उखरवी सजा बताया मेरे भाइयों वो ये, बड़ी मशहूर रिवायत है हदीस मुफलिस, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि एक आदमी साहबे कराम से अल्लाह के रसूल ने पूछा तुम जानते हो मुफलिस कौन है, ये जालिम की उखरवी सजा है, दुनिया की सजा के बाद उसके आखिरत की भी सजा। ये हदीस मैं इसलिए नोट कर रहा हूं मेरे भाइयों, ये हदीस मैं इसलिए पेश कर रहा हूं कि कोई आदमी ये ना सोचे कि अगर मैंने जुल्म किया और जुल्म की सजा मुझे दुनिया में मिल गई तो आखिरत में मिलने वाली नहीं है, भूल जाइएगा। अगर जुल्म की तलाफी आप दुनिया ही के अंदर नहीं किए, लेन देन का मामला आपने क्लियर नहीं किया, आप तो फंस गए मुसीबत के अंदर, आपके ऊपर अल्लाह की अजाब आ गई, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपको पकड़ लिया है, और आप सोचते हैं मारा था किसी की दुकान, लिया था किसी का माल, किया था बेईमानी किसी का, ये सजाएं आई हैं तो चलो सजा भुगत लेता हूं, ये आखिरत की सजा से का तबादला हो जाएगा, बदला हो जाएगा, नहीं बदला होगा मेरे भाइयों, यहां की सजा अलग है और वहां की सजा अलग है, यहां की सजा वहां की सजा की भरपाई नहीं कर सकती मेरे भाइयों, इसलिए इस हदीस को भी नोट करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि साहबे कराम तुम जानते हो मुफलिस कौन है,
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा ने कहा अल्लाह के रसूल मुफलिस वो है जिसके पास ना दीनार हो ना दिरहम हो ना रुपया हो ना पैसा हो ना कपड़ा हो, गरीब आदमी मुफलिस माने गरीब आदमी जो आम जानते थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं, मुफलिस वो नहीं है, मेरी उम्मत का मुफलिस वो नहीं जिसके पास दीनार नहीं है, मेरी उम्मत का मुफलिस वो नहीं जिसके पास पैसा नहीं है, मेरी उम्मत का मुफलिस वो नहीं है जिसके पास कार गाड़ी बंगले ना हो बैंक बैलेंस ना, वो हमारी उम्मत का मुफलिस नहीं है। मेरी उम्मत का मुफलिस वो आदमी है जो कयामत के दिन आएगा और बड़ा सा पहाड़ जैसी उसके पास नेकियां होंगी, लेकिन दुनिया के अंदर किसी को थप्पड़ मारा होगा, किसी को गाली दिया होगा, किसी की ज़मीन हड़प किया होगा, किसी की इज्जत पे उंगली उठाया होगा, किसी का खून किया होगा, किसी की ज़मीन जायदाद हड़पा होगा, किसी के ऊपर यानी किसी न किसी के तरह से उसने जुल्म किया होगा किसी के ऊपर। ज़बान अल्लाह ने उसको दिया था तो ज़बान पे उसने लगाम नहीं कसा था, जिस इस ज़बान के जरिए से जिस ज़बान से अल्लाह ताला का जिक्र करता था, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता था, उसी ज़बान के जरिए से दूसरे की गीबत करता था, दूसरे की चुगली किया करता था, झूठ बोला करता था, झूठ बोल करके दो भाइयों में लड़ाई कराता था, झूठी गवाहियां देता था, ये जबान का जुल्म है मेरे भाइयों। जबान का जुल्म ये किसी को गाली दे देना, जबान का जुल्म ये किसी को यानी किसी के ऊपर इल्जाम लगा देना, किसी की गिबत करना, किसी की चुगली करना, ये जबान की गिबत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं अल्लाह ने इसको हाथ दिया था, इस हाथ को उसने गलत इस्तेमाल किया, हाथ से किसी को मार दिया, हाथ से किसी को यानी कत्ल कर दिया, हाथ के जरिए से किसी का साइन करने पर साइन कहीं करने का और उसने कहीं और कर दिया, अल्लाह ने उसको ओहदा दिया था, मनसब दिया था, उसके हाथ में कलम था, कलम का बड़ा पावर था इसके हाथ में, लेकिन इसने कलम के साथ जुल्म किया, कलम के जरिए से जुल्म किए, क्या अल्लाह ने उसको जब कलम दे दिया, ताकत दे दिया, तो किसी का सामान किसी और को दे दिया। इंसाफ करने में उस फैसला करने में उसने इंसाफ नहीं किया, उसने जुल्म किया, गलत डायरी तैयार किया, गलत डॉक्यूमेंट्री तैयार किया, इस हाथ के जरिए से जुल्म किया, सोर्स पावर पैसा ये सब के जरिए से जुल्म किया। मेरे पास पैसा है, मेरे पास पावर है, मेरे पास सोर्स है, तू ये बाजू वाला गरीब आदमी है, इसकी जरा दुकान मान लेते आधा, ये क्या करेगा, जहां जाएगा वहां तो सब मेरा नाम सुन करके घबरा जाएंगे, और आज देखें लोग तनतनाते फिर रहे हैं, हमारे सामने तो किसी की चलने वाली नहीं है, लोग जाएंगे 10 लाख रुपया लेके, मेरा नाम वहां काफी होगा, 10 लाख रुपया कम यानी ऑफिसर ले लेगा, बैठ जाएगा मेरा नाम सुन करके, फिर मेरे सामने मेरे नाम के आगे कोई चल नहीं सकता। देखिए जरा आंखें खोल करके मुल्क के अंदर क्या चल रहा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो रोज़ा लेकर आया है, नमाजें लेकर आया है, ज़कात लेकर आया है, हज उमरा सारी इबादतें लेकर आया, बहुत सारी उसने नेकियां किया है, लेकिन किसी को मारा है, किसी को गाली दिया है, किसी को इल्जाम लगाया है, किसी का कत्ल किया है, किसी का खून बहाया है, किसी की इज्जत को नीलाम किया है, इस तरह के मजालिम ले करके वो हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने आएगा, अल्लाह ताला पकड़ेगा, तू जालिम है अल्लाह में नमाजी था, तू जालिम है अल्लाह में रोजेदार भी था, तू जालिम है अल्लाह ताला मैं हाजी भी हूं, हाजी नहीं हाज हूं, हाजी नहीं हाज हूं, हाज मतलब हर साल हज करने वाला, कई हज करने वाले को हाज बोलते हैं, ये पता नहीं कौन सी इस्तलाह है। तो अल्लाह ताला जालिम को एक साइड में खड़ेगा और मजलूम को, जितने मजलूमीन होंगे सबको एक साइड में खड़ा करेगा। इस जालिम से अल्लाह ताला अर्ज करेगा, देख इसको मारा था, इसको गाली दिया था, इसकी जमीन लिया था, इसका पेपर हेरा फेरी किया था, झूठी गवाही देकर उसको फंसा दिया था, ये चुगली गीबत तूने करके इतने लोगों को फंसाया था, इतने लोगों के साथ तूने जुल्म किया, अब आज सबके जुल्म का बदला दे दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि उसके पास ना दीनार है ना दिरहम है, ना रुपया है ना पैसा है ना जायदाद है ना जमीन का पेपर है, ना बैंक बैलेंस है, ना चेकबुक है, ना पासबुक है, ना ATM, कुछ नहीं है, खाली पड़ा हुआ है। क्या है, क्या लेके गया वो, नमाज पढ़ के गया है, रोज़ा रख के गया है, हज करके गया है, सब कबूल भी हो गया, उसके पास नेकियां हैं, रुपया पैसा दिरहम और दिनार नहीं, नेकियां हैं। तो वो बंदा कहेगा अल्लाह ताला कुछ तो लेके नहीं आया, मैं कैसे भरपाई करूँ, बोले ठीक है ये अपनी नमाज का सवाब इसको दे दे, रोज़े का सवाब इसको दे दे, हज का सवाब इसको दे दे, ज़कात का सवाब इसको दे दे। अल्लाह अकबर, ये नेकियां करने वाला और उसकी नेकियां कबूल भी हो गई, नेकियां कबूल नहीं होती तो फिर देता कैसे, और नेकियां किसको कबूल होती हैं, मैं आपकी तवज्जो चाहता हूँ, माफ़ फरमाइएगा, नेकियां किसको कबूल होती हैं, जो अल्लाह के लिए करता है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक करता है, वो कौन है, कौन है वो जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए नेकियां करता है, खालिस इखलास के साथ नेकियां करने वाला हो और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक करने वाला हो, इस रुए ज़मीन पर कौन है वो,
तभी तो नेकियां कबूल होंगी। बिदात करने वालों की, मनमानी करने वालों की, रियाकारों की, मुशरिकों की तो नेकियां कबूल नहीं होती ना। ये नेकियां उसकी हैं जो मोहित था, ये नेकियां उसकी हैं जो मुत्तबे सुन्नत था, तौहीद का दम भरने वाला था, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए नेकियां करके गया है, लेकिन उसने जुल्म भी करके गया है। अल्लाह ताला कहेगा अपनी तमाम नेकियों का बदला, अपनी तमाम नेकियों का सवाब फला फला को दे दे। सब को तकसीम कर दिया गया सवाब। अभी भी मजलूमीन खड़े हैं, 50% गए बेचारे, 50% बाकी हैं। अब इसके पास नेकियां ख़त्म हो गई, अब अल्लाह क्या करेगा? अल्लाह इनके गुनाह को लेगा, इसके सर पर डाल देगा। तूने इसकी गीबत किया था, गीबत करने वाले तेरे पास जो गुनाह है इसके सर पर डाल दे। चुगली जिस तेरा किया था ना, तो अपना गुनाह इसके सर पे डाल दे। तुझको मारा था, तुझे कत्ल किया था, तेरा खून किया था, तेरी बहू बेटी के साथ ऐसा किया था, तू इसने जुल्म किया था। अपने ऐ मजलूमीन, अपने गुनाहों को इस नेक और पारसा आदमी जो जालिम है इसके सर पे डाल दो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं इस तरह करने के बाद अल्लाह ताला ऐसे आदमी को घसीट करके जहन्नम में डाल दे। यह आखिरत की सजा है। ये बताने का मेरा मकसद मुख्तसर मेरे भाइयों ये है कि कोई आदमी न सोचे, ये इस बहुत सारे लोग ऐसा सोचते हैं कि मैंने फला की बेईमानी किया था, मैंने दुकान बेईमानी कर लिया था, पार्टनरशिप में था धोखा दे दिया है ना, और कभी कुछ लेके भाग गया, छीना झपटी कर लिया, डाका डाल लिया, चोरी कर लिया, अब पकड़ में आ गए। पकड़ मतलब अल्लाह के पकड़ में, कोई नहीं जानता। कोई बीमारी आ गई, कोई मुसीबत आ गई, कोई बड़ा एक्सीडेंट हो गया, अब आदमी क्या सोचता है? अल्लाह से तौबा करके मामला निपटा लेंगे। नहीं निपटेगा मेरे भाइयों। इसलिए अगर आप इस तरह के, अल्लाह ना करे कि हमसे जुल्म हो, लेकिन अगर कभी इस तरह की मुसीबत में घिर जाएं, तो आप ये तय कर लें कि आप अपनी ज़िंदगी का और आपको पलट करके देखें। अगर आपने किसी का लिया दिया है तो उसको क्लियर कर लें। अगर आपको देने की सकत नहीं है, वापस करने की सकत नहीं है, आपने किसी की बेईमानी किया है, आपने किसी को धोखा दिया है, देने की सकत नहीं, तो उससे जाके हज़ार बार माफ़ी मांगे और उसकी उसका शुक्रिया अदा करें अगर वो माफ़ कर देता है। मेरे भाई, तो पहला वो गुनाह जिसकी सज़ा अल्लाह ताला दुनिया के अंदर देता है वो जुल्म है, बहुत ख़तरनाक गुना है। इस तरह मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं वो उकूकल वालिदैन, और वालिदैन की नाफरमानी, वालिदैन की नाफरमानी का गुनाह भी ऐसा गुनाह है जिसकी सज़ा अल्लाह ताला दुनिया ही के अंदर देता है। अल्लाह, ये अल्लाह वालिदैन की नाफरमानी, ये मतलब कोई बड़ा गुनाह है क्या? हमारी नौजवान नस्ल और हमारे बच्चे तो नहीं समझते कि बड़ा गुनाह है। कोई बड़ा गुनाह समझता है माँ बाप को सताना, या माँ बाप की बात ना मानना, माँ बाप को अजियत देना, माँ बाप को घर से निकालना? ये तो आज मेरे सबसे आम हो गया है। घर के बोझ हैं, कुछ काम धाम करते नहीं हैं, खाली खाते हैं, इतने भी इक्तफा करते तो अच्छा रहता, ये बड़बड़ बड़बड़ बोलते रहते हैं, इसलिए घर से निकाल करके कहीं और ले जाके दे दो, महीने का इतना देते रहना, ये आम रस्म बनता जा रहा है मेरे भाइयों। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं जो वालिदैन का नाफरमान है उस औलाद को अल्लाह ताला दुनिया ही के अंदर मजा चखाएगा, उसको दुनिया ही के अंदर सजा देगा, आखिरत की सजा उसकी बाकी रहेगी, मरने के बाद अल्लाह ताला देगा। ये क्यों इतना बड़ा मेरे भाई? इसकी हिकमत क्या है? अल्लाह यानी वालिदैन के नाफरमान को दुनिया ही के अंदर सजा देने की हिकमत क्या है? पहली हिकमत यह है कि आप बताएं जरा, माँ और बाप, अगर आपके पास बच्चे हैं, आप साहब औलाद हैं, तो ज़रा आप अपने बच्चे की स्टार्टिंग से तरबियत जो आपने किया है उस पर नज़र डालें। बच्चा आपका माँ के पेट में था, आपने उस पर कितना ध्यान दिया, कितना खर्चा किया, पैदा हुआ माँ ने कितनी मशक्कतें झेली, बाप ने पढ़ा यानी दूध का खर्चा संभाला, पढ़ाया लिखाया, बड़ा किया, बच्चा कुछ नहीं था, चलने की शक्ल नहीं थी, हरकत करने की शक्ल नहीं थी, कुछ नहीं था, 15 साल 20 साल तक उसने पढ़ाया लिखाया बड़ा किया, अब वो बच्चा जवान हो गया, कमाने लगा, हवाओं में उड़ने लगा, तरक्की करने लगा, अब माँ बाप को बोलता है सठिया गया तू, बहुत तेरे पास अकल हो गई है, बड़बड़ करेगा तो फेंक दूंगा तुझको। ज़रा सोचो, आपकी औलाद अगर ऐसा लफ्ज बोले तो आपको कितना भारी पड़ेगा? भारी पड़ेगा, नहीं पड़ेगा? अब इस तरह अगर माँ और बाप को रुला रहे हैं, माँ और बाप को इस तरह अकेला बेसहारा छोड़ देते हैं और उनको असीयत देते हैं, उनके ऊपर जुल्म करते हैं, उनकी नाफरमानी करते हैं, उनको परेशान और तंग करते हैं, गाली गलौज करते हैं, मारते और पीटते तक है मेरे भाइयों, तो आप बताएं उस माँ बाप के पास कौन सा कलेजा होगा? वो क्या सोचते होंगे कि 25 साल 30 साल पहले अगर इसको दबा खा करके इसको मिस कर दिए कर देती मेरी बीवी तो कितना अच्छा था, हो गया था पैदा फेंक देता कूड़ेदान के अंदर तो कितना अच्छा था, आज कसम मेरी औलाद गाली तो नहीं देती, बुढ़ापे में मुझे मारती तो नहीं, घर से भगाती तो नहीं, मैं अकेला रहता,
कहीं ना भीख मांग के खा लेता, लेकिन ये औलाद तो मेरे लिए मुसीबत हो गई। ऐसी औलाद को अल्लाह रब्बुल आलमीन सज़ा बताने के लिए, सबक सिखाने के लिए अल्लाह ताला दुनिया ही के अंदर सज़ा देगा। माँ और बाप जिंदा हैं, अब औलाद बहुत परेशान की है, अब जब अल्लाह ताला औलाद को पकड़ता है, नाफरमान औलाद को पकड़ता है, ताकि माँ बाप को लगे कि शायद इसकी आँख खुल जाए। यानी जो औलाद नाफरमान है उसकी इबरत और नसीहत के लिए अल्लाह ताला ये करता है। और दूसरे एक मंद मेरे भाइयों कि बकिया जो औलाद हैं, 100 में से जो 10-12 लोग या 10% लोग ऐसे जालिम हो गए हैं, ऐसे माँ बाप के नाफरमान हो गए हैं, माँ बाप के ऊपर जुल्म ज्यादती करने वाले, इन ये भी इस तरह के वाकयात को देख करके, इस तरह की सजाओं को देख करके, वालदेन के नाफरमान की पकड़ देख करके अपने आप को संभाल लें, माँ बाप का अदब और एहतराम करें। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस चीज़ को बड़ी वजाहत के साथ बयान फरमाया है कि माँ बाप की नाफरमानी करना इतना बड़ा गुनाह क्यों है, क्यों इतना बड़ा गुनाह है कि अल्लाह ताला उसकी सज़ा दुनिया ही के अंदर देता है। आप कुरान करीम आप पढ़ रहे हैं तो कुरान करीम का जो मिजाज है उसके अंदर अल्लाह ताला ने यह कहा कि अल्लाह की इबादत करो, माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव करो। वक़दा रब्बू का अल्लाह ताबुद अल्ला अयाहू वबिल वालिदैन एहसाना, सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 23 आप पूरा पढ़ रहे हो। وَقَدَّرَ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا, कि तुम्हारे माँ बाप अगर तुम्हारी ज़िंदगी में बूढ़े हो जाए तो ज़रा आप उनका ख्याल रखो, उनको उफ तक ना कहो, उनके लिए दुआएँ करो। ये बहुत अदब और अदब और एहतराम अल्लाह ताला ने सिखाया। अर्ज़ करने मतलब मेरे भाइयों कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर जहाँ भी अपना हक बयान किया है, अपने हक के फ़ौरन बाद वालदेन के हक को बयान किया है, ये बताने के लिए कि वालदेन का हक, वालदेन का मकाम मर्तबा, वालदेन का दर्जा बहुत ऊंचा है। अल्लाह के बाद वालदेन का दर्जा आता है। अल्लाह हकीकी रब है और ये यानी मसनू रब है। मेरे भाइयों, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने हक के साथ वालदेन के हक को इसलिए बयान किया है ताकि लोगों को पता चले कि माँ बाप का दर्जा क्या है, माँ बाप का मकाम मर्तबा क्या है। और ऐसे ही मेरे भाइयों, जैसे अल्लाह की हक तलफी करना, अल्लाह के इबादत के साथ किसी और की इबादत करना शिर्क बहुत बड़ा गुनाह है, ऐसे ही माँ बाप के हुकूक को तल्फ करना, माँ बाप के हुकूक को गसब करना, माँ बाप के हुकूक को अदा ना करना, उनकी नाफरमानी करना, ये भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक बहुत बड़ा गुनाह है। तो जैसे अल्लाह की नाफरमानी, अल्लाह की इबादत के साथ किसी और की इबादत करना बहुत बड़ा गुनाह है, ऐसे वालदेन के हुकूक को अदा ना करना ये भी बहुत बड़ा गुनाह है। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस सख्त वईद सुनाया है ऐसी औलाद के लिए जो माँ बाप की नाफरमान होती है। इसी तरह मेरे भाइयों, एक तीसरा गुनाह जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस के अंदर बयान फरमाते हैं, औ कतियत रहमिन, इसी तरह तीसरा गुनाह जिसकी सज़ा अल्लाह ताला दुनिया के अंदर देता है वो रिश्ते नाते को तोड़ना है, रिश्ते और नाते को काटना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिला रहमी की, रिश्ते नाते को जोड़कर रखने की बहुत सारी फजीलतें बताई हैं, बहुत सारी हदीसों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके अजर व सवाब, उसके फवाइद और उसके मनाकिब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाए कि रिश्ते नाते को जोड़ कर रखना चाहिए। रिश्ता नाता काटने वाला अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं जो अल्लाह जो रिश्ते नाते को काटता है, रिश्तेदारी को तोड़ता है, रब्बुल आलमीन उसको अपनी रहमत से तोड़ देता है। जो रिश्ते नाते को तोड़ देता है अल्लाह की रहमत से वो टूट जाता है। आप बताएं उस अल्लाह की रहमत से जो टूट जाए, जिसकी रहमत के बगैर इंसान तरक्की करना तो दूर की बात है, कामयाब होना तो दूर की बात है, इंसान जिंदा भी नहीं रह सकता, उस अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत उससे रूठ जाती है। ये कतई रहमी जो आप हमारे ये तीनों गुनाह मेरे भाइयों जो हमारे समाज के अंदर हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीन गुनाहों का तस्करा एक ही हदीस के अंदर किया है। एक ये जालिम की सज़ा आखरत से पहले दुनिया के अंदर मिल जाती है, वालदेन के नाफरमान की सज़ा दुनिया ही के अंदर मिल जाती है, इसी तरह रिश्ते नाते को तोड़ने वाले की सज़ा मरने से पहले दुनिया ही के अंदर मिल जाती है। मेरे भाइयों, ये तीन गुनाह ऐसे हैं जिनकी सज़ा अल्लाह ने साफ तौर से कह दिया है, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर से कह दिया है कि इसकी सज़ा दुनिया के अंदर मिलने वाली है। इसलिए ये तीनों गुनाह रुक करके, ठहर करके, संजीदगी के साथ हम और आप जरा अपने अंदर, अपने गिरबान में मुंह डाल करके देखें, अपने घर के अंदर देखें, अपने रिश्तेदारों के अंदर देखें, अपने समाज के अंदर देखें कि ये तीनों गुनाह कितने धड़ल्ले के साथ किए जाते हैं, कितनी बेशर्मी के साथ किए जा रहे हैं। और जालिम अपने आप को होशियार समझ रहा है। नई नस्ल का मामला ये है कि आप वालदेन हमारे पास आते हैं,
कि और आपके पड़ोस में अगर भी वालदेन हैं बूढ़े, अगर बुढ़ापे में उनका थोड़ा सा दिमाग बिलाशुबा जवानी के मुकाबले में कमज़ोर हो जाता है, अल्लाह ने इसको कहा है कि जैसे बच्चे का दिमाग कमज़ोर होता है वैसे बुढ़ापे में आदमी के भी दिमाग कमज़ोर हो जाते हैं। जैसे बच्चा पहले कुछ नहीं जानता है, एक मरहला बूढ़े माँ बाप के ऊपर ऐसा आता है कि वो कुछ नहीं जानता है, इसलिए जैसे बच्चा माँ बाप को परेशान करता है, एक ही सवाल को 50 बार बोलता रहता है, ऐसे ही अल्लाह ने एक सोच दिया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक तसव्वुर दिया है कि बुढ़ापे में तुम्हारे माँ बाप एक ही सवाल को 10 बार पूछेंगे, एक ही बात को दिन भर कई मरतबा रिपीट करते रहेंगे। तुम्हारे अंदर ये ताकत होनी चाहिए, तुम्हारे अंदर ये सकत होनी चाहिए कि अपने बूढ़े माँ बाप की एक ही बात को 50 बार अगर बोल लें तो आप उनको उफ तक न कहो, इसलिए कि ये बुढ़ापे में अगर कर रहे हैं तुम बचपन में इनके साथ ऐसा करके आए हो। आज हमारे नौजवानों को हालत, मेरे भाइयों, अक्सर घरों के अंदर वालदेन जो हैं वो इत्मीनान में नहीं हैं, वो सुकून में नहीं हैं, कुछ ना कुछ शिकायतें, ये बेटा ऐसा है, ये बेटा ऐसा है, 3 बेटों में से अब आप बताएं जरा, एक बाप और एक माँ 11 बच्चों को 12 बच्चों को संभाल लेते हैं और पाल लेते हैं, और 11-12 बच्चे मिल करके अगर एक माँ और बाप को ना संभाल सके तो ताज्जुब की बात नहीं है। इसलिए अगर अल्लाह ने किसी को माँ बाप दिया है तो उसकी कदर करें, वो आपके जन्नत हैं, आपके जन्नत के दरवाजे हैं, उन पे अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमतें छुपी हुई हैं, उनके कदमों के नीचे जन्नत है, उसका एहतराम करें, उनके हुकूक को अदा करें, उनके लिए नहीं अपने भलाई के लिए, उनकी भलाई के लिए नहीं अपने भलाई के लिए, अपनी आखिरत और दुनिया संवारने के लिए, अल्लाह के अदाब से बचने के लिए उनकी कदर करें। और अगर जिनके वालदेन इस दुनिया से चले गए हैं आप उनके लिए मैंने मगफरत के लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत के लिए, उनके बुलंदी दर्जात के लिए अल्लाह ताला से दुआएं करते रहें, ये भी नेक और साले औलाद की इलामत है मेरे भाइयों। और तीसरा जो मेरे भाइयों मैंने गुनाह गिनाया वो रिश्ते नाते को काटना। आप देखें कोई भी शायद ही कोई खानदान हो जिसके अंदर ससुराल वाले भी रिश्ते ससुरारी रिश्ते भी खुश हों और इस तरह घर के रिश्तेदार भी खुश हों, ददियाल के रिश्तेदार, ननिहाल के रिश्तेदार, सारे के सारे रिश्तेदार, कोई शायद ऐसा हो जिनकी तमाम रिश्तेदारों से जमती हो। जमने का मतलब सिर्फ यही नहीं होता है कि मतलब खूब आना जाना हो, जमने का मतलब ये कभी फ़ोन कर लिए, हालचाल पूछ लिए, दुख दर्द में शरीक हो गए, अगर इत्तफाक सामने आ गया तो दुआ सलाम हो गए मेरे भाई, ये जमने की निशानी है और कटने की निशानी है मेरे भाइयों। आपके घर में शादी है, अपने भाई को नहीं बुला रहे हैं, भाई के घर में शादी है, अब्बा को नहीं बुला रहे हैं, दादा को नहीं बुला रहे हैं, नाना को नहीं बुला रहे हैं, मामू को नहीं, चाचा भतीजे ये सारे के सर, बहनों तक कितने ऐसे बदनसीब हैं जो अपने बहनों तक को नहीं बुलाते मेरे भाइयों। ये सारा का सारा गुनाह, ऐसा गुनाह मेरे भाइयों, यानी कते रहमी रिश्ते नाते को काटना, जिसकी सज़ा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताया कि दुनिया ही के अंदर मिलती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें कि अल्लाह ताला हम तमाम भाइयों को इस तरह के तमाम किस्म के गुनाहों को, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, नाफरमानी हो, मासियत के काम हो, अल्लाह ताला हम सबको अपनी मासियत, नाफरमानी और गुनाह के कामों से बचने की तौफीक अदा फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे अगर ये गलतियाँ हमारी ज़िंदगी के अंदर हैं तो अल्लाह ताला तौफीक दे कि हम इन गलतियों को सुधार सकें, इन गलतियों की इस्लाह कर सकें। अल्लाह ताला हमें जुल्म ज़्यादती करने से बचाए, वालदेन की इताअत और फरमाबरदारी और उनको खुश रखने की तौफीक अदा फरमाए, और अल्लाह ताला रिश्ते नाते को जोड़ने की तौफीक अदा फरमाए। आमीन। अकुल कौली हादा, अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, फस्तग़फिरूहु इन्नहु अल गफूर रहीम।